जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब खैरियत से जी आज हम लाए हैं आपके लिए एक नई की रेसिपी चपली कबाब इसमें के लिए हमें चाहिए एक पाव कीमा उसके अलावा हमें चाहिए बेसन तकरीबन दो बड़े खाने के चम्मच और साथ में हमें चाहिए एक टी फुल नमक ज़ीरा अजवैन पिसा हुआ सूखा धनिया दो टी स्पून और एक टी स्पून सी हुई मिर्चें दादर मिर्चें और इसके साथ हमें चाहिए कोई पाँच तीन चार हमें सब्ज़ मिर्चें चाहिए और एक अदद हमें टमाटर चाहिए दरम्याने साइज का और दो अदद हमें प्याज चाहिए दरमिया साइज के इसके लिए वो उसको हमने पहले चॉप करके रख लिया हुआ है और हमें साथ चॉपर चाहिए होगा क्योंकि इसमें हम इसको कभी कीमे को मैश करेंगे तो आज अंकल मुन्ना आपके लिए लेके आए हैं नई रेसिपी तो उसको सबसे पहले आप बनाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल बटन को क्लिक करें ऑल के बटन को दबाएं ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो के बारे में अपडेट मिल जाए इन टाइम और आप वो देख सकें तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा शेयर कीजिएगा और कमेंट भी करते रहिएगा कि आपको और कौन कौन सी रेसिपी चाहिए तो हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें एक पैन चाहिए पैन में हमने बेसन जो है वो डाल लेंगे और थोड़ी सी हल्की सी आग उसके नीचे जला लेंगे बिल्कुल दम की तरह की इसको थोड़ा सा हम भूनेंगे पहले बेसन को आप फैला लीजिएगा इसको आराम से पूरी तरह से इसको पैन में स्प्रेड कर दें फैला दें इसको और हल्की आग पे आपने इसको भूनना है आहिस्ता आहिस्ता से जब यह भूनने लग जाएगा तो आपको बड़ी प्यारी स्मेल आएगी इसकी ये जरा थोड़ा सा नमी होती है इसमें और वो उसको खुश करने के लिए इसको भुना जाता है ये पक जाता है तो फिर बड़ा अच्छा टेस्ट आता है इसका तो इसको हम भून लेते हैं पहले अच्छी तरह से और अब हम करेंगे कीमा मैश करेंगे इसमें चॉपर में चॉप करेंगे एक पाव कीमा है ये बीफ है गाय का कीमा है बीफ आप इसको मटन में भी बना सकते हैं चिकन भी बना सकते हैं तो हम उसको एक पाउच कीमे को हम इसमें मैश कर रहे हैं अच्छी तरह से चॉपर में चॉप चॉप कर लिया हमने अभी हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने भुना था बेसन थोड़ा सा हमने उसको भुना था अब हम इसको उसमें ऐड कर देंगे और चॉपर फिर चलाएँगे हम ये सारे मसाले हमने आपको पहले बता दिए थे इसमें अजवाइन है लाल मिर्ची हैं नमक है जीरा है और साथ पिसा हुआ सूखा धनिया है मिर्चें आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं हम लोग कम खाते हैं इसलिए हमने कम रखी है मिर्चें आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा तो इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि इधर एक जहाँ हो जाए सारी चीज़ें अच्छी तरह से मैश हो जाएगा तो आज हम आपको बना के दिखाएंगे चपली कबाब पिशावरी चपली कबाब बड़े मज़ेदार बनते हैं ये और इसका वैसे ज्यादा मज़ा बीफ का ही आता है बीफ में अगर बनाई दें तो अब हम एक अलग से बर्तन ले लेंगे जिसमें हमने इस कीमे को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हाथ से गूंद लेना है ये देखें अच्छी तरह से इसको हम गूंद लेंगे आप हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिएगा कुकिंग ऑयल, ताकि आपके हाथों पे मिर्चे ना लगें तो इसमें हम सबसे पहले प्याज ऐड करेंगे प्याज ऐड करके आपने इसको अच्छी तरह गूंदना है जिस तरह आटा गूंदा जाता है इसको अच्छी तरह मिक्स करना है आपने कि ये प्याज और जो कीमा है वो एक जहा हो जाए और पता ना चले कि कीमा और प्याज अलग अलग ना हो बिल्कुल इसको अच्छी तरह से फोल्ड करते जाएं, बार बार आप गूंदते जाएं अच्छी तरह से मिक्स कर लें और इसके अलावा एक अंडा आपको चाहिए ये देखें प्याज दिखना बंद हो गया कीमे के अंदर काफ़ी हद तक तैयार है हमारा कीमा अब हम इसमें अंडा ऐड कर लेंगे एक अदद अंडा उसको हमने हल्का सा फेंट लिया अंडी अंडे की जर्दी और सफ़ेदी मिक्स कर ली हुई है और हम इसको अच्छी तरह से फोल्ड करेंगे ताकि अंडा जो है कीमे के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए बहुत आसान रेसिपी है आप घर में जब भी टाइम मिले बना सकते हैं रात को अगर आपका कीमा हो और चीज़ें आपके पास हो तो आप इसको बड़े मज़े से बना सकते हैं जी बड़े ही टेस्टी बनता है ये और सबसे बड़ी बात है कि सारे अफजाने सेहत के असूलों के मुताबिक हम इसको बना रहे हैं घर में और सेहत को मरूज़ खातर रखे घर में ही खाएँ तो ज़्यादा बेहतर है बाजार के कीमे का कुछ पता नहीं होता किमा किस चीज़ का दे रहे हैं वो ये देखेंगे ये कीमे की शक्ल इस तरह से आ गई है प्याज इसमें मिक्स हो चुका है अंडा भी मिक्स हो गया अब हम इसमें ऐड करेंगे सब्ज़ मिर्चें चार पाँच सब्ज़ मिर्चें और एक छोटे साइज का टमाटर है इसमें वो हम इसमें अब मिक्स करेंगे अच्छी तरह से अच्छी तरह से फोल्ड करें चारों तरफ से ताकि कीमा एक जहाँ हो जाए प्याज कीमा और टमाटर और मिर्चें भी मिक्स हो जाए सारी एक तरह से अच्छी तरह से फोल्ड कर लें हाथों पे ऑयल लगा लीजिएगा ताकि आपके हाथों पे मिर्चें ना लगें नहीं तो आपके हाथ पे बहुत मिर्चें लगेंगी जलन होगी हाथों में बहुत ज़्यादा ये ये हमारे कीमा बिल्कुल रेडी है अब हम इसके बनाएंगे चपली कबाब पहले इसको गोल बना लें आप अगर इसको राउंड शेप देना चाहते हैं इस तरह से तो आप राउंड शेप भी दे सकते हैं लेकिन आमतौर पे जो चपली कबाब होते हैं थोड़े से लंबाई शेप में होते हैं जी इस तरह से इसको ज़्यादा आपने मोटा नहीं बनाना क्योंकि फ्राई करने में फिर प्रॉब्लम होगा कि अंदर से अच्छी तरह पकेगा नहीं अभी हम सारे कीमे के आहिस्ते इसके हम बॉल्स बना के पहले उसके बाद हम इसकी चपली कबाब बना लेंगे ये देखें कुछ लंबाई शेप में इस तरह से गोल भी बना सकते हैं आप आपकी मर्जी है आपका मुंह जैसे करें आप गोल बना लें ये ये हमारे चपली कबाब तैयार हो चुके हैं बड़ी अच्छी शक्ल नजर आ रही है इनकी माशा से तो हम हम अगला स्टेप करते हैं इनको हम अब फ्राई करेंगे एक हम तवा ले लेंगे या पैन ले लें कोई भी उसके ऊपर आप उसमें ऑयल डाल लें या घी डाल लें इट्स अप टू यू और गरम हो जाए तो आपने उसके अंदर वन बाय वन इनको ऐड करते जाना है चपली कबाबों को ये दो हो गए और यहाँ पे मेरे खान में चार हम रख सकते हैं आसानी से इट्स डिपेंड आपके पास किस साइज़ का तवा है आप उस साइज के तवे में इसको रख लें चार रख लें तीन रख लें एक थोड़ा सा ऊपर आ गया ज़रा जगह बना लेते हैं इसकी हम ये देखें अब हम इनको लाइट फ्लेम पे इसको हम करेंगे ज़्यादा आपने हाई फ्लेम पे नहीं करना अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं दरमियाने फ्लेम पे आपने हल्की आग पे इसको तैयार करना है ताकि ये अच्छी तरह से अंदर से भी पक जाए ये देखिए ये फ्लेम मैंने रखा हुआ है। धीमी आग पे आप पकाएंगे तो बड़े आराम से आपके जो हैं ये तैयार हो जाएंगे ये देखिए ये तकरीबन एक साइड से तैयार हो चुका है ज्यादा जलाना नहीं है इसको अपने। तवे की साइड भी चेंज कर लें कई दफा होता है तवे को एक साइड से हीट ज्यादा आ रही होती है दूसरी साइड से हीट कम आ रही होती है ये देखिये ये हमारी एक साइड से तकरीबन तैयार हो चुकी हैं। इसको आप दुबा के भी चेक कर सकते हैं उसमें ये देखिये ये दोनों साइड इसकी तकरीबन तैयार हो चुकी हैं हमारी आपने एक टिश्यू पेपर का आ, लगा लेने हैं प्लेट के ऊपर ताकि इसका सारा ऑयल जो है जो इजाफी ऑयल है वो निकल जाए उसके बाद आप इसको दूसरी प्लेट पर ड्रेसअप कर लीजिएगा ये देखिए ऑयल सारा टिश्यू के ऊपर आ जाएगा फालतू ऑयल जो होगा इसका ये बाकी का भी हम इसको इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं बड़ी एहतियात से आपने इसको फ्लेम हल्का रखना है ज़्यादा फ्लेम ज़्यादा तेज़ नहीं करना तकरीबन दो से तीन मिनट तक आपने एक साइड को पकाना है लो फ्लेम पे, और फिर आपने उसको पलट देना है दूसरी साइड पे, वो भी आपने दो से तीन मिनट उसको फ्राई करना है आप ऐसे भी कर सकते हैं कोई दो चम्मच पकड़ लें एक बड़ा चम्मच छोटा चम्मच पकड़ लें ये देखिए बड़ी एहतियात से ये आप इसको फोल्ड कर लें ये देखें एक साइड हमारी तकरीबन तैयार हो चुकी है जो हमने दो से तीन मिनट हमने इसको इस टाइम पे फ्राई किया है माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बन रहे हैं बहुत ही लजीज बन रहे हैं ये देखें हम दबा के देख रहे हैं इसमें से पानी बिल्कुल नहीं निकल रहा अब ये ड्राई हो चुके हैं और तकरीबन तकरीबन ये नियर टू एंड है बिल्कुल बन गया है बिल्कुल और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा बन रहा है ये हम इसको दुबा के देख रहे हैं जी बिल्कुल सही बन चुका है ये अब हम इसको पलट के देख लेते हैं एक साइड हमारी ऑलरेडी तैयार थी पहले ही ये देखिए जी हमने तैयार कर लिए हैं हमारे कबाब बिल्कुल तैयार हो चुके हैं तो अब हम इसको ड्रेसअप कर लेते हैं अच्छी तरह से प्लेट में लगा लेंगे ताकि ये जो ऑयल है इसका सारा निकल जाए अच्छी तरह से ऑयल निकल जाए ये देखिए जी हमने तैयार कर ली है इसको पुदीने की चटनी के साथ हम खाएंगे बहुत मज़ेदार होती है पुदीने की चटनी इसकी रेसिपी मैं आपको बताऊंगा रमज़ान की तैयारी है तो उसमें पुदीने की चटनी ज़रूर बननी चाहिए और इसके साथ ही हमारे पेशावरी चपली कबाब तैयार हैं इनको हम टेस्ट करते हैं खा के देखते हैं कैसे हैं आप भी उठें और बनाएं आज चपली कबाब कैसे मज़ेदार बनते हैं खा के देखिएगा और मुझे भी बताइएगा कि आपने चपली कबाब बनाए हमारे तरीके से आपको कैसे लगे जी अल्लाह हाफिज़ टेक केयर आप सबको बहुत सी दुआओं के साथ अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे आपकी इज्जत में और आपकी रज़त में इजाफा फरमाए अल्लाह हाफ़ टेक केयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा थैंक यू वेरी मच